सो हेलो गाइस, आप लोग कैसा है। नया वीडियो में आप लोगों का स्वागतम है। आप लोग नया हो तो वीडियो में सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर दबाना। हम आज लेके आया है एक एंड्रॉयड मोबाइल में इसमें पिन गड़बड़ी है, चार्ज नहीं पकड़ रहा है। तो हम ये वीडियो लाइव आपको बना के प्रूफ के साथ दिखाने वाला है। तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आइए दोस्तों, हम ये इसका पिन बनाते हैं। पिन कैसे बनाते हैं आप लोग वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, तब आपको समझ में आएगा। ये जो है, जैसे किसी का मदद से ये बक्सा ऐसे खोलना है, ऐसे कुछ ये करा देंगे तो ये देखिए थोड़ा सा खुल गया। ऐसा करके आप ऐसा करेंगे तो ये पूरा किसी का ये खोल जाएगा, क्योंकि ये फिक्स बैटरी है। कोई लोग बोलता है फिक्स बैटरी खोल नहीं सकता है। ऐसा कोई भी मोबाइल नहीं है, सब खोल सकता है। खोलने का सिस्टम है, सब मोबाइल का अलग अलग तरीका है खोलने का। बहुत ध्यान से खोलिएगा, क्योंकि इसमें फिंगरप्रिंट है। क्योंकि पटक से उठाने से ये फिंगरप्रिंट का जो पत्ता है वो कट जाएगा। तो आप लोग ध्यान से देखिए थोड़ा सा, और इसका पिन निकालना पड़ेगा, नहीं तो नहीं खुलेगा। ये सिम एडाप्टर और मेमोरी एडाप्टर खोल दिया। जो केसिंग सिम भी है खोल के रख दिया। अब ये खोलेगा, देखिए खोल गया। धीरे से खोलिएगा और देखिए ये पहले से ही टूटा हुआ है। मैंने बोला था, कोई किसने खोला मालूम नहीं, मतलब ये फटक से खोल दिया और टूट गया। तो इसलिए बहुत संभाल के खोलना है दोस्तों। तो अभी चलिए, जो हुआ हुआ। अभी ये हम इसका स्क्रू खुल रहा है, इधर रख देता है। सब और एक बाकी है, ये भी खोल देते हैं। ये इसमें से थोड़ा ये कर दीजिएगा, निकल जाएगा। और इसका चार्जिंग पिन है, ये अभी बदलाएंगे हम। कैसे बदलते हैं अब आप लोग देखिए। ये पिन थोड़ा खोल दीजिएगा हल्का सा, ये करके, ज़बरदस्ती मत कीजिए। और ये नेटवर्क का है, ये खोल दीजिए, ठीक है। और अब ये उठा दीजिए। ये उठ गया। सर्विस सेंटर में ये क्या है, या आपको ये पूरा ये चेंज करना पड़ता है। उन लोग ऐसा करके पिन हम लोगों के जैसा नहीं बनाता है। हम लोग क्या है, ये अलग से पिन खोल के हम लोग लगाएगा। तो आप लोग देखते रहिए वीडियो को लास्ट तक, ज़रूर देखें, इसकी मत कीजिए। इधर रख दिया, हम थोड़ा पेस्ट मार देते हैं। पेस्ट मार के हम हीट देंगे। ये हो गया, हीटर ऑन कर दिया। अभी गर्म हवा आने लगा है। इसको हम एक ट्वीजर का ज़रूरत है, ट्वीजर से इसे पकड़िए और इसे फिर दे दीजिए, तुरंत उठ जाएगा। देखिए जल्दी उठ गया। तो बंद कर दीजिए।
खोल दिया हीट देके। खोलने के बाद इसमें हम थोड़ा साफ कर देगा। ये भी थोड़ा साफ कर देते हैं। इसमें थोड़ा ये लगा देगा। इसे थोड़ा फ्रेश करके, जैसे ऐसा ट्विजर जो है इसके हिसाब से हम बना लिया, क्योंकि मतलब ऐसा हीट देके ये ट्विजर को हम ऐसा लगा देगा, तब क्या है वो पिन लगाने में आसान रहता है। ऐसा करके हम 4 ठो पिन ये करेगा। दो हो गए और 2 बाकी है। बहुत सारा मैकेनिक क्या करते हैं, इतना ये नहीं करते हैं, डायरेक्ट थोड़ा हमारा ये करके लगा देता है, और क्या है उसमें वो पिन लास्टिंग नहीं होता है। और ये जो पिन है अब नहीं उठेगा, टूट सकता है, नहीं उठेगा। मोबाइल जब तक है रहेगा टूटने का चांस ही नहीं है। देखिए ये हम पिन जो चारों तरफ का जो पिन है ऐसा ये वाला, ये मतलब घुसना चाहिए, तब मतलब सोल्डरिंग करके आराम मिलेगा। और अभी हम नया पिन लेके आ रहा है। तो ये देखिए पिन है, इसको हम लगा देगा ऐसा करके। ये बराबर फिट आ गया। और इसमें एक और एक ये जो है इसमें से थोड़ा सा सीट निकाल के इसमें थोड़ा लगा देगा, क्योंकि सोल्डरिंग करने में मदद होता है। ये देखिए इसमें थोड़ा सा हम हल्का सा, ये अभी इसमें सोल्डरिंग हो गया। अभी उसमें सोल्डरिंग जब करेंगे तब मदद होगा, एक ही चांस में लग जाएगा। क्योंकि ऐसा नहीं करने से ना कभी कभी खाली ऊपर में देखता है सोल्डरिंग हो गया, लेकिन नीचे से सोल्डरिंग नहीं होता। इसलिए ये हम दे दिए, इसका मदद से हम सोल्डरिंग कर देगा। और इसमें थोड़ा पेस्ट हम और भी थोड़ा लगा लेगा। अभी ये लगा दिया तो इसके बाद जो है जो शीशा है इसमें सोल्डरिंग कर देगा।
देखिए कितना अच्छे से सोल्डरिंग हो गया 4 पिन। अभी इसमें ये जो 5 पिन है इसमें हम सोल्डरिंग कर देगा। और ये इसे लगाने से क्या है, 500 पिन अच्छी तरह से सोल्डरिंग होगा, तब आप सॉफ्टवेयर भी इसमें मार सकते, फॉर्मेट सॉफ्टवेयर भी मार सकते हैं मोबाइल में। और क्या है, इसमें एक पिन भी नहीं लगेगा ना, तब आप सॉफ्टवेयर मार नहीं पाएगा। कोई कोई दुकानदार ऐसा होता है, पिन खाली दोनों तरफ का खाली चार्जिंग मिला करके मतलब बना देता है, मतलब उन लोगों को दिक्कत होता है बाद में सॉफ्टवेयर मारने में, सॉफ्टवेयर मार नहीं सकेगा। तो मोबाइल बर्बाद हो गया ना सॉफ्टवेयर नहीं मारने से। कभी ज़रूरत हो भी सकता है, कब क्या होगा नहीं होगा किसको पता है। आप लोग वीडियो को स्किप मत कीजिए, देखिए थोड़ा सा ही टाइम लगेगा और 1-2 मिनट लगेगा। अभी देखिए फिलहाल ये रेडी हो गया। अभी हम इसमें थोड़ा सा ब्रश मार देगा। अभी साफ हो गया। थिनर भी लगा सकते हैं, थिनर लगा के भी साफ कर दे सकते हैं, नहीं देने से भी कोई दिक्कत नहीं है। अभी हम ये लगा देगा। ये सब हम अच्छी तरह से लगा दिया। अभी थोड़ा प्रूफ करेंगे चार्ज मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। ये हम चार्जर लिया, इसे पकड़ के हम चार्जिंग पिन घुसाया, देखते हैं। देखिए आ गया, आप लोगों के सामने प्रूफ है। देखिए 0% दिखा रहा है, क्योंकि बैटरी बहुत पूरा डाउन था इसलिए 0 आ गया। अभी 1-2 मिनट रहेगा तब तो हो जाए, मतलब दिखाएगा पार्सल। अभी मतलब सक्सेसफुल। तो ये हम खोल के आपका जैसे में लगा देगा। अभी हम स्क्रू लगा देगा। और 2 स्क्रू है। ये बन के रेडी हो गया। अभी बैक कवर लगा दे रहा। बैक कवर लगाने में कोई बहुत आसान है लगाने का। देखिए खाली खोलने में थोड़ा दिक्कत है। अभी हम ये लगा दिया, 6 मीटर पर लगा देगा। ये बन के रेडी हो गया। देखिए इधर भी लाइट भी आ गया और इधर भी आ गया डिस्प्ले में। देखिए 0% दिखा रहा है। अभी हो जाएगा। ओके, तो गाइस आप लोगों को कैसा लगा? अगर वीडियो में कोई कमी रह गया तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक बटन
और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि आगे जो भी वीडियो बनाते रहेंगे ये आपको मिलते रहेगा जब सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा के रखेंगे और मिलता रहेगा। तो बाय बाय। देखिए अभी 2% आ गया, तो ओके।